हेलो गाइस, तो भाई गुड मॉर्निंग। और अभी बज चुके हैं अराउंड 6:30। आज अपन थोड़ा जल्दी उठ गए, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। और आज थोड़ा ब्लॉग को थोड़ी अलग तरह से ट्राई करेंगे, मतलब शूट करना, क्योंकि सुशील भाई ने कहा था कि यार कुछ डिफरेंट ट्राई कर। तो मैंने सोचा कोई दिक्कत नहीं, कुछ ट्राई करते हैं। तो अभी का यही सीन है कि अभी अपन उठ चुके हैं, अभी का कुछ भी नहीं पता कि अपन क्या चीज़ करेंगे क्या नहीं करेंगे। अभी मेरा ये मन है कि अपन जब थोड़ा टाइम से उठ गए तो वॉकिंग पे चलते हैं, मतलब बाहर पार्क में वॉक, मतलब थोड़ा ऐसे घूमने चलते हैं। पर अभी का ये भी सीन है कि मतलब हो सकता है कि पापा के साथ प्लॉट पे जाना पड़े, क्योंकि वहाँ पे मतलब तराई करनी है, जो मतलब बन चुका है उसकी तराई करनी है। और मतलब थोड़ा बहुत काम हो, देखते हैं जो भी होता है आपको अपडेट कर देंगे। बाकी तो अभी तक यही सीन है। गुड मॉर्निंग, उठ चुके हैं, बाकी जो भी होगा पूरे दिन में आपको बताएंगे, है ना। हे गाइस, तो भाई अभी का ये सीन है कि अपन छत पे आ गए। छत पे थोड़ा ऐसे घूमने आ गए थे, और अपन ने अपना बनाना शेक जो बना लिया है। तो सुबह सुबह कुछ बढ़िया हो जाना चाहिए, मतलब थोड़ा रिफ्रेशिंग हो जाना चाहिए, तो बढ़िया है। मतलब मेरे को ये थोड़ा सही लगता है, और अभी मेरे को यही बनाना आता है, तो इसलिए यही सही है। तो अभी मतलब बनाना शेक पीते हैं, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं। हे गाइस, तो भाई अभी अपन खाना खा रहे हैं, और आज सुशील आया है। पता नहीं क्यों ये बोल रहा था कि मैं आऊँगा, मतलब इसने बताया नहीं, जस्ट एक सरप्राइज। तो खाने में क्या, एक बार वो देख लेते हैं। तो खाने में आज अपने पास कड़ी और रोटी, और नीचे मैंने अखबार लगा रखा है ताकि सोफे पर गिरे नहीं और हमारी कुटाई ना बने। और हेलो करो भाई सुशील, हेलो तो कर, बोल ले मुंह से कुछ। चलो जो भी है, अभी का तो ये सीन है। अभी खाना वगैरह खाते हैं, फिर सुशील से आराम से बैठ के बातचीत करेंगे। अगर कुछ होगा नहीं तो इसे भगा देंगे। हट, वैसे तो खैर कोई दिक्कत नहीं है। लैपटॉप क्यों लेके जा रहे हो तू मेरे अपने घर? अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। ये नहीं डालूंगा, ऐसे हटा दे। हे गाइस, तो भाई अभी का ये सीन है कि अपन फर्स्ट क्लास, ये हमारा दोस्त यहाँ पे आया था खाना खाने, तो उसको खाना खिला दिया। चाय पी लो। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आता रहेगा, खाना खिला देंगे, कोई दिक्कत नहीं। चाय पी लो। तो अभी ये खाना वगैरह खाना है, मतलब खाना है, सॉरी, ये अभी चाय वगैरह पी रहे हैं। तो अभी का ये सीन है कि मैं चाय के साथ देख कुछ भी नहीं खाता पीता, पर इसने यही खाता है सब कुछ चीज़ें। ये देखो, ये सब लेके बैठ गए। मैं कुछ नहीं खाता, मैं बिल्कुल चाय सादा ही पीता हूँ, क्योंकि फिर यार टेस्ट नहीं आता। बाकी अभी चाय पीते हैं, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं। तो हेलो भाई, कैसे हो? तो भाई अभी आ चुके हैं अपन पार्क में घूमने, और पीछे सुशील है, खैर जानते ही हैं सब के सब। और अभी का ये सीन है कि थोड़ा बहुत घूमेंगे, और अंशु को मैंने झूठ बोल दिया है कि मैं सुशील के साथ आया हूँ। वैसे मैं सुशील के साथ ही आया हूँ, ऐसे कोई बात नहीं है, पर वही बात है ना यार कि थोड़ा बस ऐसे ही। अब यार हम आ गए तो घूम फिर लेंगे, ऐसे ही थोड़े बहुत आंडू पांडू बातें। अंशु आ जाएगा साथ में, शाम को उसके साथ घूम लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी वही बात है, वही परेशान होता धूप में, क्या मतलब यार। बाकी अभी तक का तो यही सीन है, और थोड़ा बस पार्क में घूमते फिरते हैं, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं। हे गाइस, तो भाई अभी का ये सीन है कि फर्स्ट क्लास घर पे आ चुके थे, खाना वगैरह खा लिया था, और अभी अपन इसी ब्लॉग की एडिटिंग करेंगे और एडिटिंग भी करेंगे। तो आई होप आपको ये वाला ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको ये वाला ब्लॉग पसंद आया, प्लीज़ इस ब्लॉग को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, और कमेंट करके जरूर बताएं किस तरह से लगा आपका वाला ब्लॉग। तब तक के लिए मिलता है आपसे कल, बाय।